अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि जानते मैं आपका दोस्त हूँ बशीर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आऊँ जिसके अंदर मैं भी आपको रिव्यू करवाऊँगा YBR 125cc। लॉकडाउन के अंदर जो बाइक है, लेकिन लॉकडाउन के अंदर बाइक लेना चाह रहे हो वो मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके जो बाइक्स वगैरह लगी हुई हैं डॉक्यूमेंट्स वगैरह कर सकते हैं और मैसेज करके पूछ सकते हैं। जो भाई मेरे चैनल पे नहीं हुआ, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब कर दो। बेल को बटन पे हल्का सा पुश कर दे, जो कि तमाम माल आने वाली वीडियो में ही आप सब भाइयों तक आ सके। आज मैं आपको वाई पी आर आपको रिव्यू करवाऊँगा 125 से, जो कह लोगे लड़कों की बहुत ही फेवरेट बाइक है। बहुत ही ज़्यादा वो कह लेंगे 1 to 5 होना। इस बाइक ने कह लो कि प्राइस के हवाले से 1 to 5 से प्राइस ज़्यादा है YBR की, इसलिए क्या 1 to 5 की प्राइस भी ज़्यादा हो रही है। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि बता रहा था, अभी मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा YBR UBR 125cc। YBR 125cc ये देखें, ये टोटल जेन्युइन है, ब्लू कलर में है। YBR टोटल ही न्यू है बाइक। ये देखें इसके सिलेंसर पे इसकी रिंग्स हुई है। ये देखें चैन कवर्स, बहुत ही प्यारा मॉडल है। 18C है, 18B मॉडल है। ये देखें, ये जेन्युइन चली हुई है, 10,000 कुछ किलोमीटर चली हुई है। टोटली न्यू गाड़ी है। ये देखें, ये YBR 125 इंजन देखें, टोटल जेन्युइन है। टैंकी टैप पे भी बिल्कुल स्क्रैचलेस है। और इस बाइक की सीट बहुत कंफर्टेबल है। इससे ज़्यादा जो है ना लड़के फ्लैक्स करते हैं YBR को। और ये लॉन्ग के लिए भी बहुत क्या लेंगे फेवरेट गाड़ी है YBR। ये देखें इसका चैन कवर, फाइबर स्टैंड, टोटली न्यू है। जो भाई कह लेंगे 2021 मॉडल लेना चाह रहे हों, ये 2018 मॉडल 18B ले सकते हैं। टोटल ही जेन्युइन बाइक है, 1,25,000 रुपये में। ये देखें जी, अभी आपको मैं इसी का साउंड भी चेक करवाऊँगा बाइक का। ये देखें जी, टोटल न्यू गाड़ी है। स्लो स्टार्ट है, स्लब भी बिल्कुल ओके है। टोटल ही न्यू है और टोटल ही जेन्युइन कलर्स में है, कोई पेंट वगैरह नहीं हुआ इसे। और गाड़ी ना क्या लेंगे एक्सीडेंट वगैरह, टोटल फ्रेश गाड़ी है। जिस भाई को चाहिए हो वो मुझसे रब्ता कर सकता है, कमेंट्स में मैसेज करके जो बाइक विजिट कर सकता है। YBR 125